नमस्कार, सैटेलाइट न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ डिम्पल राणा। आज की खास खबर, यूपी में पुलिस की कार्यशैली हमेशा विवादित रही है, चाहे वो अपराध नियंत्रण को लेकर हो या लोगों को तत्काल सहायता उपलब्ध कराने को लेकर हो। रात में होने वाले अपराध क्यों नहीं रुक रहे हैं, लोगों को तत्काल राहत क्यों नहीं मिल रही है, इनकी कुछ तस्वीरें कैद हुई हमारे कैमरे में, जहाँ रात होते पुलिस थानों की रियलिटी आपको चौंका देगी। क्या होता है रात को पुलिस थानों में? जी हाँ, जैसे आप अपने अपने घरों में चैन की नींद सोते, वैसे ही पुलिस के कर्मी भी थानों में सोते हैं या अपनी ड्यूटी से गायब हो जाते हैं। हमीरपुर जिले के पुलिस थानों की रियलिटी में पुलिस थाने खुद अपनी सुरक्षा करने में फेल नजर आए। यहाँ तैनात पुलिसकर्मी या तो अपने कार्यालय में सोते नजर आए या फिर अपनी ड्यूटी में तैनात नजर आए। भिंबार, जलालपुर और चिकासी थानों की इन तस्वीरों ने रात में होने वाली पुलिसिंग की पोल खोल दी है। थानों में पुलिस कर्मियों से ज्यादा फरियादी बैठे और सोते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन खुद पुलिस के जवान गायब होते हैं। अब ऐसे हालात में आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि हाईवे पुलिस पेट्रोलिंग और रात के प्रीपेड ड्यूटी वाले पुलिसिंग की हालत क्या होगी। जो हमारे बड़े कस्बे हैं राठ, मौधा और हमीरपुर में, यहाँ कस्बों में पिकेट लगाई जाती है। विशेष रूप से जो रात की घटनाएं, चोरी, नकबजनी, इन सब घटनाओं को रोकने के उद्देश्य से संदिग्ध व्यक्तियों के आवागमन को चेकिंग करने और अपराध रोकने के दृष्टिकोण से पिकेट की व्यवस्था की जाती है। सर, मामला संज्ञान में आता है कि पिकेट के जितने भी लोग होते हैं सो रहे होते हैं या फिर फरियादी जो जाते हैं वो बेहताशा होकर के लौट रहे हैं। नहीं, पिकेट पर फरियादी की खैर कोई बात नहीं है। जैसे आप फरियादी तो थाने पर जाते हैं जी, तो थाने पर हमारे 24 घंटे कर्मचारी नियुक्त रहते हैं, दूसरा दिखाई रात्रि दिखाई। कोई इस तरह की बात आती है कि कोई फरियादी निराश होकर लौट रहा है, उसको हम लोग संज्ञान में लेंगे और उस पर कार्रवाई करेंगे। फिलहाल जो है कि शिकायत सुनने के लिए थाना 24 घंटे खुला रहता है।